हेलो फ्रेंड्स, बधाई हो। मधेपुरा स्कूटी असिस्टेंट के लिए जितने भी अप्लाई किए थे, जितना और जिसका कि रिजल्ट नहीं भी आया था ये लिस्ट में, उत्तीर्ण छात्रों की लिस्ट में, उसका लिस्ट आ गया है। और इसका टाइपिंग टेस्ट 28/1/2019 को है। प्लीज़ जितना हो सके वीडियो को शेयर कीजिए और सभी स्टूडेंट के पास ये जानकारी 28 से पहले होना चाहिए। हाँ दोस्तों, आइए इसके बारे में जान लेते हैं। समाहरणालय मधेपुरा स्थापना शाखा मधेपुरा जिला अंतर्गत कार्यपालक सहायक के पैनल निर्माण के लिए दिनांक 28/10/2018 को आयोजित लिखित परीक्षा में सम्मिलित अभ्यर्थियों के उक्त परीक्षा में प्राप्त अंकों की सूची के अंतर उपरांत निम्नांकित विवरण के अभ्यर्थियों को उपरोक्त वर्णित परीक्षा में उत्तीर्ण घोषित किया जाता है। वैसे अभ्यर्थी जिनकी पहचान पूर्व में स्थापित हो पाने के कारण परीक्षाफल में नाम नहीं आया था, पुनर्नाम ये घोषित कर दिया गया है। ये आप यहाँ चेक कर सकते हैं, देख लीजिए। ये नया नाम जो जोड़ा गया है, इसमें पहले जो आया था उससे ये अलग है। ये नया नाम जितना जोड़ा गया है वो इसी सब का है। और इस सब का एग्ज़ाम जो होगा, इस सब का एग्ज़ाम 28/1/2019 को टाइपिंग टेस्ट है। और ये आपको बहुत जल्द, और 28/1 से पहले पूरा मधेपुरा में जितना भी अप्लाई किया था सबके पास चल जाना चाहिए। ये देखिए, निम्नलिखित अभ्यर्थियों के जिनके प्राप्तांक में स्क्रूटनी के उपरांत यानी छूट गया था, उसका ये दूसरा है कट ऑफ। और ये दिव्यांग कोटि का दिया गया है। निम्नलिखित अभ्यर्थियों जिनके प्राप्तांक कट ऑफ मार्क्स के ऊपर पाए गए, उन्हें उक्त परीक्षा के लिए चयनित किया गया। उक्त आइए इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, ये जानकारी आपको होनी चाहिए। और ये स्वतंत्रता सेनानियों के आश्रितों की कोटि, जी हाँ दोस्तों, इससे भी देखिए छूट गया था, इसमें भी फिर से जोड़ा गया है। इस तरह से इसमें लगभग बहुत को जोड़ा गया। ये भी है, निम्नलिखित 3 अभ्यर्थी दिव्यांग एवं सेनानी के आश्रितों के श्रेणियों के हैं। ये स्कूटनी के उपरांत वर्णित अभ्यर्थियों का उक्त लिखित परीक्षा में अनुत्तीर्ण घोषित किया जाता है। देखिए, वो था जो कि जो उत्तीर्ण हुआ था उसमें कुछ मिला था, जो नहीं उस सक्सेस हुआ उसको अनुत्तीर्ण कर दिया गया। इस प्रकार लिखित परीक्षा का उपरोक्त सभी उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को दिनांक 28/1/2019 को डीआरसीसी केंद्र मधेपुरा में 11 बजे पूर्वाह्न से टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। लिखित परीक्षा में प्रारंभ से अब तक उत्तीर्ण होने वाले सभी अभ्यर्थियों को यह दस्तावेज शैक्षणिक योग्यता, जाति प्रमाण पत्र, दिव्यांग प्रमाण पत्र, स्वतंत्रता सेनानी के आश्रित का प्रमाण पत्र की जांच दिनांक 30/1/2019 को 1/2/2019 तक डीआरसीसी केंद्र मधेपुरा में संपन्न किया जाएगा। सभी अभ्यर्थियों को उक्त मूल प्रमाण पत्रों के साथ इसकी एक अभिप्रमाणित प्रति भी जांच के समय साथ में लाना होगा। प्रमाण पत्रों की जांच के कार्यक्रम इस प्रकार से होगा। यदि उपरोक्त वर्णित तिथियों के अभ्यर्थी मूल प्रमाण पत्र के साथ उपस्थित नहीं होते हैं तो उनकी अभ्यर्थिता समाप्त कर दी जाएगी। जी हाँ दोस्तों, आप जितने भी कागज इसमें बुलाए गए हैं, डॉक्यूमेंट्स, दस्तावेज, सब आप ले लीजिएगा और इसके बाद आइएगा। जी, एक बार पुनः मैं आपसे कहना चाहूँगा कि ये जितने भी समाहरणालय मधेपुरा में अप्लाई किए थे स्टूडेंट, ये सबके पास 18 तारीख से पहले जाना चाहिए, क्योंकि 28 तारीख से पहले जाना चाहिए, क्योंकि 28 तारीख को ही 11 बजे से टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। और जितना हो सके आप विद्यार्थी का हेल्प कीजिए। मुझसे थोड़ा सा लेट हो गया, मैं जानता हूँ, पर आप थोड़ा शेयर करेंगे तो बहुत जल्दी ही जानकारी जाएगी। तो वीडियो को लाइक एंड शेयर। हेलो फ्रेंड्स, मैं अंत में आपको कहना चाहूँगा कि किसी भी जिला का एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट से रिलेटेड एडमिट कार्ड, एग्ज़ाम डेट, कोई भी जानकारी आपको अगर चाहिए तो आप अपनी संदेह कमेंट करें, मेरे इस वीडियो पर कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद।